अब काफ़ी सारी जगहों पर बारिश हो चुकी है स्टार्ट और उसमें पकौड़े ना बनाए जाएँ तो मज़ा नहीं आता। तो इस बार मैंने बनाए थे मसूर की दाल के पकौड़े, जो बनाना बहुत ही आसान है। मैंने 15 मिनट के लिए मसूर की दाल को भिगो दिया था, फिर इसको अच्छे से ग्राइंड किया। अब इसमें मैंने डाल दी थी अनियन, ग्रीन चिलीज़ और हरा धनिया। इसके बाद जो मैंने आलू थे, 2 आलू को मैंने ग्रेट करके अच्छे से वॉश किया, सुखाया, फिर इसमें डाला और बाकी सारे स्पाइसेस डाल दिए जो आपको कैप्शन और डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। सबको मिक्स किया और क्रिस्पी होने तक इसको फ्राई किया। आप देख सकते हैं कितने टेस्टी लग रहे हैं। तो बारिश के मौसम में इन पकौड़ों का मज़ा आप उठाएं, ट्राई करें ये रेसिपी, कमेंट करके बताएं कैसी लगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर फॉलो और सब्सक्राइब करें।